ये लड़कियां घूम रही थीं। तभी इन्हें रास्ते में दो लड़के मिलते हैं। तो इनमें से एक कम दिमाग लड़की लड़कों के फोटो खींच लेती और लड़कों को आवाज आ जाती। फिर ये जैसे ही फोटो देख रही थी, लड़के पीछे से आ जाते हैं और दोनों को पकड़ लेते हैं।